अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, क्या हाल है? ठीक ठाक, खैर खैरियत। आज मैं आपको मिला दूँ अपनी प्यारी सी चिड़िया के साथ, जो काटती भी बहुत ज़बरदस्त है लेकिन बहुत प्यार करती है, बहुत प्यारी है। इसके काटना ज़रा चेक करो आप लोग। से चल दे। तो आप देख रहे हो, ये इसकी मस्ती ज़रा चेक करो। आज बहुत प्यार से प्यारी है, इसको मैंने अपने बच्चे की तरह पाली है। देख रहे हो, इसकी ज़रा काटना चेक करो सिर्फ। आइश, देख रहे हो इसको। सीधी तमाशा बस।